दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Redmi 9C मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दें, लेकिन बैक कवर खोलने के दौरान इसको खींचना नहीं है, क्योंकि इसके फिंगर का जो रिबन होता है उसका जैक मेन बोर्ड पे लगा होता है। तो उसका जैक निकालने के बाद इसको एक साइड पर कर दे और इसके नीचे इससे के जितने भी पेचेस सारे पेच खोल ले। और इसका ये कवर जो है, इसी में आपका लाउड स्पीकर लगा होता है, तो इस कवर को बाहर निकाल दे। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, ये इसका लाउड स्पीकर है। तो आपको ये पूरा कवर तब्दील करना पड़ेगा। ये इसका लाउड स्पीकर ड्रम सा होता है। इस पर कवर लगा ले। जब ये इसी तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले, लेकिन बैक कवर लगाने से पहले इसका फिंगर का जो रिबन का जैक होता है उसको मेन बोर्ड पे लगा ले। जैक लगाने के बाद इस पर बैक कवर बिल्कुल सीधा रख कर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे, तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। बैक कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।